शेवरलेट जॉय गाड़ी आई है 1000 सीसी के अंदर। इंजन असेंबली कौन सी है जो हम उनको दे रहे हैं, ये पूरा कंप्लीट यूनिट पड़ा हुआ है, खुली लाट वाली कोई चीज नहीं है। प्रॉपर एक इंजन कस्टमर हमारे जो है ना पुली सेटिस्फाइड होते हैं। ये पूरा देख लें, वायरिंग गेयर सब कुछ मुकम्मल है सर, सब कुछ आप चेक करें। कम जो है ना नादर शादर जो है ना ये पीस आते हैं। शेवरलेट जॉय गाड़ी है, इंजन जो है ना अभी रिप्लेस करेंगे। क्या हालात हुए हैं बेचारे इस इंजन के साथ, ये देखें फुल ब्लैक हुआ है, ये देख सकते हैं। सारा जो है ना उतर रहा है। गाड़ी फाइनली कंप्लीट हो चुकी है। ये इंजन इसके अंदर इंस्टॉल कर दिया हमने। पुराना इंजन है जी, मारें जी सलब जरा। ये देखें हाफ सलब पे गाड़ी जो है ना बेहतरीन स्टार्ट है, एक नंबर और ओरिजिनल काम। ठीक है।